हेलो दोस्तों, डॉक्टर ए मिश्रा के होम्योपैथिक चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत और अभिनंदन है। मैं आप लोगों को एक होम्योपैथिक दवा के बारे में बताने जा रहा हूँ जिसका नाम है ओसिमम सैंक्टम। Q से 30 तक प्रयोग की जाती है। मदर टिंजर से लेकर 30 शक्ति तक के प्रयोग की जाती है। यह काली तुलसी से बनाई जाती है। काली तुलसी श्लेष्मा नाशक, कफ निकालने में, ज्वर निवारक दवा है। यह हिचकी, पार्श्व वेदना, विषदोष नाशक है, बाश्लेष्मा नाशक, पित्तवर्धक है और दुर्गंध नाशक है। ऐसी दशा में इसका मदर टिंचर 5 से 10 बूंद तक ताज़े पानी में कुछ दिन तक सेवन करने से ये परेशानी दूर हो जाएगी और मरीज स्वस्थ हो जाएगा। वीर्य स्खलन में वीर्य का शीघ्र स्खलन हो जाना, स्वप्न दोष होना, ध्वज भंग होना, ऐसी दशा में मरीज कमज़ोर हो जाता है, चिड़चिड़ा हो जाता है, नपुंसकता आ जाती है। ऐसी दशा में इसका मदर टिंचर 5 से 10 बूंद तक ताज़े जल में कुछ दिनों तक सेवन करने से ये परेशानी दूर हो जाएगी और मरीज स्वस्थ हो जाएगा। अगला लक्षण, हर प्रकार के इन्फ्लुएंजा ज्वर में, ब्रोंकाइटिस में एवं मुख में बदबू आने की दशा, मुख में दुर्गंध जैसी बदबू आती है, ऐसी दशा में इसका 3 से 4 बूंद तक जल में सुबह दोपहर शाम सेवन करने से मरीज को आराम मिल जाएगा और मरीज स्वस्थ हो जाएगा। गले के दर्द में, गले में दर्द होना, कुछ चीज निकलने में दर्द होना, खांसते समय दर्द होना, टांसिल का बढ़ जाना, स्वर भंग हो जाना, सा की आवाज़ आना, ऐसी दशा में 30 शक्ति की 3 से 4 बूंद तक पानी में सेवन करने से मरीज को आराम मिल जाएगा और मरीज स्वस्थ हो जाएगा। अगला लक्षण, पेट के गड़बड़ी के साथ ज्वर का आना, बच्चों के ज्वर में बदबूदार दस्त का होना, मुख में घाव हो जाना, बच्चा जो है स्तनपान करने में असमर्थ हो जाता है, स्तनपान नहीं कर पाता है। ऐसी दशा में इसका 30 पोटेंसी में 3 से 4 गोली सुबह दोपहर शाम तक, सुबह दोपहर शाम कुछ दिनों सेवन करने से मरीज को आराम मिल जाएगा और मरीज स्वस्थ हो जाएगा। अगला लक्षण, पेशाब के साथ अत्यधिक रक्तस्राव का आना, गुप्तांग में सफ़ेद पीला पीप सुधा बदबूदार स्राव होना, ऐसी दशा में इसका मदर टिंचर 5 से 10 मिनट तक पानी में कुछ दिनों तक सेवन करने से उपरोक्त बीमारी दूर हो जाएगी और मरीज स्वस्थ हो जाएगा। आप अपने नज़दीकी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर से लेकर इसका उपयोग कर सकते हैं, फ़ायदा उठा सकते हैं, लाभ ले सकते हैं। अगर मेरी वीडियो आप लोगों को पसंद लगे, अच्छा लगे, लाइक करें, सब्सक्राइब करें
कमेंट करें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। स्वस्थ रहें, सुखी रहें। अगले समय के लिए नमस्कार।